दो काली और तीन गोरी बहू की पहली होली। हर ओर होली की होड़ छाई हुई थी। महंगे बंगले में होली की ग्रैंड पार्टी चल रही होती है, जहां शौर्य सिंघानिया की तीनों बेटियां कायशा, निया, अलीशा डांस कर रही थी। डू मी अ फेवर, लेट्स प्ले होली, रंगों में है प्यार की बोली, उफ ये होली, आइए होली, उफ ये होली, वो होली है, लेट्स चिल गाइस, अच्छे से होली खेलना बिकॉज दिस इज आवर लास्ट बैचलर होली। लेट्स हैव फन गाइस, आज होली है, मस्ती करने का मौका है। तीनों मस्ती से नाच रही होती हैं कि तभी निया, कायशा, तुम दोनों ने कुछ नोटिस किया? वो देखो, वो काला सा वेटर कब से हम तीनों को ताड़ रहा है। चलो फिर उसकी क्लास लगाते हैं। तीनों आकर पहले तो उससे प्यार से बात करती हैं। हेलो हैंडसम, लगता है हम तीनों तुम्हें पसंद आई। तुम चाहो तो खुलकर हमारी तारीफ कर सकते हो। अरे मैडम जी, आप तीनों तो परम सुंदरी हैं। ऐसा लागत है जैसे दूध में डुबकी लगा के निकली हैं। ये सुनकर तीनों वेटर के मुंह पर कीचड़ मल देती हैं। अरे अरे मैडम जी, ई क्या कर रही हैं? ये तेरी सजा है, काले कलूटे, हम गोरी बहनों को नजर उठाकर देखने की। बिकॉज वी हेटेड ब्लैक पीपल। घमंड में तीनों वेटर के काले रंग के चलते उसके साथ बहुत बुरा बर्ताव करती हैं, तो वहीं दूसरी तरफ गरीब पार्वती और उसकी दोनों काली बेटी बुझे मन से लोगों को होली मनाते हुए देख रही थी। सुमन, कंचन, मैं आती हूँ। माँ कहाँ जा रही हो? तुम्हारे लिए पकवान बनाने। क्या पता ये तुम्हारी इस घर में अंतिम होली हो। पार्वती उधार चीनी, आटा और दूध लाती है और घर में पड़े मुट्ठी भर चावल से अपनी दोनों काली बेटियों के लिए खीर पूरी बनाती है। सुमन, कंचन, लो खा लो दोनों। अरे ये क्या, तुम दोनों रो रही हो? माँ, हम दोनों के काले होने के बाद भी आप हमसे कितना स्नेह करती हैं। क्योंकि माँ के लिए औलाद काली हो चाहे गोरी, वो हर रूप में सुंदर होती है। अब तो बस तुम दोनों के हाथ पीले कर दूं, यही मेरी इच्छा है। पार्वती के मन में हमेशा अपने दोनों बेटियों की शादी को लेकर चिंता लगी रहती, क्योंकि दोनों का रंग काला था। फिर भी मोहिनी के दोनों बेटों को वो दोनों पसंद थी। होली बीतने के बाद वो दोनों अपनी माँ से बात करते हैं। माँ, हमें आपसे कुछ कहना था। दरअसल हम एक लड़की से प्यार करते हैं। ये सुनकर मोहिनी मुस्कुरा कर बोली, अरे तो तुम दोनों भाई इतना डर क्यों रहे हो? मुझे बहू की तस्वीर दिखाओ। जैसे ही दोनों तस्वीर दिखाते हैं तो कंचन और सुमन का काला रंग देखकर मोहिनी आपत्ति जताते हुए कहती है, छी छी छी, अरे तुम दोनों को इश्क लड़ाने को ये काली कलूटन ही मिली थी। मुझे ये शादी कतई मंजूर नहीं। तो आप भी सुन लीजिए माँ, हम किसी और से शादी नहीं करेंगे। दोनों जिद पर आ जाते हैं, जिसके बाद मोहिनी को मानना ही पड़ता है। ठीक है, मगर तुम दोनों छोटे हो, पहले मैं तुम्हारे तीनों भाइयों के लिए रिश्ता ढूंढ लूं। इतना सब्र तो रख लोगे? मोहिनी बाकी की तीनों बेटियों के लिए लड़कियां ढूंढने लगती हैं और उन्हीं तीनों गोरी बहनों को पसंद कर लेती हैं और अपने बेटे की शादी 3 गोरी बहू और 2 काली बहू से करवा कर घर ले आती है, जहां दरवाजे पर खड़ी अपनी गोरी बहू पर से नोटों की गड्डियां वार कर उसे अपनी काली बहू के मुंह पर लुटाते हुए कहती है, भगवान करे मेरी गोरी सुंदर बहुओं को किसी की काली नजर ना लगे। ये लो मेरी काली बहुओं, उठा लो ये पैसे। देख क्या रही हो हमारी काली देवरानी, उठा लो ये पैसे, अपने लिए क्रीम पाउडर खरीद लाना। ससुराल में आने की घड़ी से ही मोहिनी अपनी तीनों गोरी बहुओं के साथ मिलकर दोनों काली बहुओं को नीचा दिखाती है, मगर दोनों एक अच्छी बहू बनने का हर कर्तव्य निभाती हैं। ऐसे ही दिन गुजरते हैं और एक बार फिर होली आ जाती है। अलीशा बहू, कायशा बहू, निया बहू, तुम तीनों की ससुराल में पहली होली है। तुम तीनों जल्दी से तैयार हो जाओ, फिर शॉपिंग के लिए चलते हैं। शॉपिंग का नाम सुनते तीनों खुश हो जाती हैं। रियली सासू माँ, हम अभी तैयार होकर आते हैं। थोड़ी देर में गोरी बहुएं बन ठन कर आ जाती हैं। तभी उन्हें जाता देखकर कंचन और सुमन कहती हैं, माँ जी, शादी के बाद हमारी भी तो पहली होली है, आप हमें नहीं ले चलेंगी? तभी मोहिनी दांत पीस कर बोली, अपनी शक्ल सूरत देखी है तुम दोनों ने?
जले उपले जैसी है, मुझे क्या फालतू पैसे काट रहे हैं जो मैं तुम दोनों काली कलूटियों पर खर्च करूं? दोनों काली बहू को इस तरह से डांट लगता देखकर अलीशा ऐंठ कर बोलती है, तुम अगर हमारे साथ चलोगे तो कहीं तुम दोनों के इस काले रंग के चलते मार्केट की लाइट कट गई तो हो, इसलिए तुम होली की सफाई करो, पूरा घर अच्छे से चमकना चाहिए। उनके जाने के बाद कंचन की आंखों में से आंसू छलक आते हैं। दीदी, जब से हम दोनों शादी करके आए हैं अपमान ही सह रहे हैं। देखा कैसे हमारी गोरी जेठानियां हम दोनों को ऑर्डर देकर चली गई। हमारी भी तो पहली होली है, फिर हमारे साथ भेदभाव क्यों? जाने दे कंचन, चल काम करते हैं। बेचारी काली बहुएं साफ सफाई करती हैं तो वहीं मोहिनी अपनी तीनों गोरी बहू को होली के लिए महंगी महंगी शॉपिंग कराती है। देखते देखते होली का दहन का दिन आ जाता है। तीनों गोरी बहू के मायके वाले होली पर ढेरों सामान भेजते हैं, जिस पर उनका घमंड और बढ़ जाता है। सासू माँ, मम्मी डैडी ने होली का सब कुछ सामान भेज दिया है, शक्कर पारे, नमक पारे, मिठाई और खास आपके लिए शुद्ध देसी घी की गुजिया भी। देखो तो कितना कुछ भेजा है। एक तुम तीनों ही तो हो जो मेरा मान सम्मान बढ़ाती हो, मेरी गोरी बहुओं, वरना ये दोनों काली बहुएं तो हर जगह नाक कटवाती है मेरी। रिश्तेदारी निभाना तो तुम्हारे मायके वालों से सीखना चाहिए। असल में मोहिनी अपनी गोरी बहुओं का बखान करते हुए अपनी दोनों काली बहुओं को ताने दे रही थी। तभी तीनों भी कंचन और सुमन को टॉन्ट मारती हैं। वैसे सासू माँ, हमारे साथ हमारे दोनों काली देवरानियों की भी तो पहली होली है, उनके मायके से कुछ नहीं आया। इन काली करमजलियों के माँ बाप को लज्जा वज्जा थोड़ी है कि बेटी के ससुराल में पहली होली है तो होली भिजवानी होती है। ताने सुन सुनकर दोनों काली बहुओं का मन भीतर ही भीतर डहक रहा था। उनका पूरा दिन और रात होलिका दहन की तैयारियों में बीत गया और अगले दिन रंगों भरा त्योहार होली आ गया। कंचन और सुमन तड़के सवेरे से ही होली की तैयारियों में लगी थी। वहीं होली के दिन तीनों देर से उठी और पूरे घर में हुड़दंग मचाने लगी। हैप्पी होली सासू माँ। बताइए सासू माँ, कौन सा कलर लगाएं आपको? जो मन चाहे लगा दो बहू, तुम तीनों के होने से इस बार होली पर मेरे घर में कितनी रौनक है। इतनी गोरी और सुंदर जो हो, यहीं ठहरो। अपनी तीनों गोरी बहू के लिए गुलाल भरी थाल और साड़ी गहनों से सजी थाली लाती है। ये लो मेरी बहुओं, तुम तीनों का होली का तोहफा। होली पर ये बनारसी साड़ी और भारी गहने पहनना, क्योंकि ये तुम्हारी पहली होली है, इसलिए बहुत से रिश्तेदार तुम्हें देखने आएंगे। ये सुनकर तीनों का मुंह बन जाता है। झूठी मुस्कुराहट के साथ वो कहती हैं, शुक्रिया माँ जी। उनके जाते ही दोनों काली बहू भी अपनी सास के आगे आकर खड़ी हो जाती हैं और कंचन अरमानों भरे मन से बोलती है, और माँ जी, हमारा होली का उपहार लाती हूँ, यहीं ठहरो। ये कहकर मोहिनी बहुत ही फीकी पुरानी सी साड़ी अपनी दोनों काली बहू को ला कर देती है। ये लो, तुम दोनों का जैसा काला मटमैला रंग है, तुम इसी के लायक हो, नई साड़ी के नहीं। माँ जी, आपने हमें ये दिया, हम इसी में खुश हैं। इससे बड़ा तोहफा हमारे लिए और क्या हो सकता है कि अपनी पहली होली के पर्व पर हम दोनों अपनी सास की साड़ियां पहनेंगी। ये कहते हुए कंचन और सुमन की आंखों से आंसुओं की बहारें झड़ने लगी तो वहीं तीनों गोरी बहुएं बातें कर रही थी। शिट यार, होली हमारी है और कपड़े हमें अपनी सासू माँ की मर्जी के पहनने पड़ेंगे। वाई, मैं कितने शौक से शॉर्ट्स लेकर आई हूँ। ऑब्वियसली मेरा खुद भी शॉर्ट्स पहनकर होली खेलने का मन था और मैं तो शॉर्ट्स में ही होली खेलूंगी। अब सासू माँ का दिल टूटे या वो खुद रूठे। तीनों गोरी घमंडी बहुएं अपनी मन की मर्जी करती हैं और कटी फटी जीन्स और टॉप में ही होली की पार्टी में आकर ठुमके लगाने लगती हैं। तो वहीं मोहिनी अपनी दोनों काली बहू को होली के ढेरों पकवान बनाने को कहती है। कान खोल कर सुनो तुम दोनों की ये पहली होली है ससुराल में, जिसमें तुम्हें दही भल्ले, पापड़, कचरी, गुजिया सब बनाना है। गलती से भी पकवान अपने काले जले हुए उपले जैसे चेहरे जैसे मत बना देना। जी माँ जी। मोहिनी जब अपनी तीनों गोरी बहू को होली की पार्टी में नाचते हुए पाती है तो वो भड़क कर कहती है, बहू, ये तुम तीनों ने कैसे कपड़े पहन रखे हैं? चलो अंदर। छोड़िए हमें सासू माँ, छोड़िए, हमारा जो मन करेगा हम वही पहनेंगी। हम आपके गुलाम नहीं
और ना ही आपने हमें खरीदा है। अपनी गोरी बहुओं के घमंड भरे बर्ताव को देखकर मोहिनी दुखी होकर कहती है, गलती तुम तीनों की नहीं है, मेरी ही है जो मैंने तुम तीनों को इतनी छूट दी, जो आज तुम मेरे घर की इज्जत से खेल रही हो। मोहिनी अपने दोनों काली बहू से माफी मांगती है। बहुओं, मुझे माफ कर दे। मैंने भूल की जो काले रंग की वजह से अपनी हीरे जैसी बहू का अपमान किया। मम्मी जी, हमें माफ कर दीजिए जो हमने अपनी मनमानी की। मोहिनी अपनी गोरी बहू को भी माफ कर देती है और तीनों गोरी बहुएं घमंड छोड़कर कंचन और सुमन के साथ मिलजुल कर होली मनाती हैं।